नमस्कार। सर्दियों का टाइम है और हर घर में जो है वो सर्दी, खांसी, जुकाम या गला खराब की शिकायतें आमतौर पे आती हैं। आयुर्वेद में ऐसा क्या है कि जो आप घर बैठे करेंगे और आपका ये सारी चीज़ें जो है आपको उनसे एकदम से राहत मिल जाएगी। तो सबसे पहले अगर आपको किसी भी तरह का सर्दी, खांसी, जुकाम है तो दिन में 2-3 बार सादे पानी के साथ या उसमें तुलसी डाल के आप स्टीम लीजिए, भाप लीजिए। भाप लेने से जितना भी म्यूकस डिपॉजिट हुआ है वो सारा का सारा बाहर निकल जाएगा और आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर आपका गला खराब है और आपको गले में खराश हो रही है, चोक हो रहा है, बोलने में तकलीफ आ रही है, इन्फ्लामेशन है अंदर, तो हल्दी, सेंधा नमक लेकर गर्म पानी के साथ उसको मिक्स कीजिए। 2 चुटकी नमक होना चाहिए, 1 छोटा टीस्पून जो है वो हल्दी होनी चाहिए। गर्म पानी में मिक्स कीजिए उसको और गागल्स कीजिए। अगर आप ये करेंगे तो आपके गले की इन्फ्लामेशन, जितनी भी स्वेलिंग आई है, ईचिंग है, ये सोर थ्रोट हो रहा है, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसके साथ साथ अगर आपको और भी इसमें ज़्यादा दिक्कत आ रही है तो एनी सॉर्ट ऑफ हर्बल टी जो आप घर पे ही प्रिपेयर कर सकते हैं, उसमें आप तुलसी के पत्ते डाल लीजिए, थोड़ी सी दालचीनी डाल लीजिए, थोड़ी सी काली मिर्च डाल लीजिए, मुनक्का डाल लीजिए, इसको क्रश करके, और हनी के साथ आप वो हर्बल टी का सेवन कर सकते हैं। इन चीज़ें करने के साथ साथ आप देखेंगे कि आपको जितनी भी ये परेशानी आ रही है उनमें आपको बहुत ही अद्भुत परिणाम मिलेंगे।